بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم میری یوٹیوب فیملی. امید کردی ہاں تسی ٹھیک ہو گے. الحمدللہ اسی بھی ٹھیک ہیں. تے اج دی ویڈیو نا اج میں تھانو وکھا رہی ہاں. اج میں بنا رہی ہاں چنے تے چکن. سفید چنے اے بھگو کے میں رکھ رہی ہاں. मैं क्या भी उन्होंने ना भिगो के भी जरा भी खा लवा. भिगो के मैं चने रख रही हाँ. ऐ वेखो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. एक चम्मच असी पा रहे हैं नमक. ऐ एक चुटकी पा रही हूँ मीठा सोडा. बेकिंग सोडा. बेकिंग पाउडर नहीं है, बेकिंग सोडा है. ये मैं पा रही हूँ. ऐ वेखो हूँ असं चने भिगो के रख छे. तो एक घंटे बाद ना ही नानू फिर उत्ते बॉयल करन वास कर रखांगे. ऐ हुण वेखो माशाल्लाह असी उत्ते पानी रख लिया चने बॉयल करन वास कर. चने तो पहले असी फन धो के विच भी खा दिते सी ना भिगो के रखे. एक घंटा असी इन्हां भिगो के रखिया है. ऐ वेखो इस लोक विच चने साडे हो गए. एक घंटा असी इन्हां भिगो के रखिया है. हुण ये फुल गए ना. वेखो इस तरह ना माशाल्लाह. ऐ वेखो मोटे मोटे चने हो गए. हूँ असी इन्हों ना बॉयल कराने वास्तव रखे लगे हैं. यह पानी असी उत्ते रख दिता है. पानी गर्म हो गया है. बिस्मिल्लाह. हूँ असी चने चने पान लगे जे. बिस्मिल्लाह. चने चिकन में बनान लगी जे. है एक चम्मच में नमक दी पान लगी हाँ. बस नमक पा के लेना. बॉयल कर लेना. असि इन्हें ढकन लगे जे. ये तकरीबन अद्धे घंटे तक ना भी 25 मिनट तक ना ये साढ़े चने बॉयल हो जाने. वेखो हूँ ना असि अलहदा ना चिकन बना लगे हैं. चूल्हे का गैस का फ्लेम असि ऑन कर दिता है. लसन विच असि पा दिता है. चिकन असी अलहदा फ्राई करांगे ना. अलहदा पकावांगे ना. जान चने साडे बॉयल हो रहे. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. चिकन चने शोरबे आ रहे असा बनाने. एवं एक कप पैल पा दिता है. माशाल्लाह असी हुण ना ऐल उत्ते रख लिया है. ये अलहदा असी ना चिकन बना रहे हैं. चिकन अलहदा बनाना. चने अलहदा बॉयल करने. यह मैं ना हुण एक कप ऐल पा दिता है. थोड़ा जहा ना देसी चिकन ही है. देसी चिकन मैं थोड़ा थोड़ा सब्जियों में पा के ना पका लेनी है. कि क्यों है. हम सादा चिकन पक रहा है. माशाल्लाह वेखो हल्का हल्का ब्राउन हो रहा है. थोड़ा थोड़ा ब्राउन हो रहा है. तो एक चम्मच ना मैं नमक पा रही हूँ चिकन.
ਤੇ ਕਿਉਂ ਇਹਨਾਂ ਚ ਕੱਲ ਦੇ ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹ ਨਾ ਬਣਦਾ ਚਿਕਨ ਕਰਾਰਾ ਕਰਾਰਾ ਮਜ਼ੇਦਾਰ। ਇਹ ਹੁਣ ਇਸ ਲਸਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਫਰਾਈ ਹੋਵੇਗਾ। ਲਸਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਚਿਕਨ ਜਾਂ ਮਟਨ ਜਾਂ ਵੀ ਪਕਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹਦੀ ਸਮੈਲ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ। ਹੁਣ ਪੱਕਦਾ ਰਹੇਗਾ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਮੈਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਬੜੇ ਸਾਈਜ਼ ਦਾ ਪਿਆਜ਼ ਹੈ, ਚਾਰ ਪੰਜ ਹਰੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਹੈ, ਅਦਰਕ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਨੇ ਤਿੰਨ ਚਾਰ, ਤਿੰਨ ਟਮਾਟਰ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਪਾਣੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਾ ਕੇ ਮੈਂ ਉੱਤੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ। ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬੋਇਲ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪੇਸਟ ਬਣਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਪਾਉਣਾ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਸਾਡਾ ਚਿਕਨ ਇਸ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ। ਜ਼ੂਮ ਕਰਕੇ ਵੇਖੋ ਇਸ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਫਰਾਈ ਹੋ ਗਿਆ ਲਸਣ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲਸਣ ਵੀ ਫਰਾਈ ਹੋ ਗਿਆ, ਚਿਕਨ ਵੀ ਫਰਾਈ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਾਣੀ। ਅਸੀਂ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਇੱਕ ਕੱਪ ਪਾਣੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੱਕਦਾ ਰਹੇਗਾ। ਇਹ ਹੈ ਨਾ ਦੇਸੀ ਚਿਕਨ, ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਇਹ ਮਸਲਾ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਗਲਦਾ, ਇਤਨਾ ਜਲਦੀ ਨਹੀਂ ਗਲਦਾ। ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਮੈਂ ਲਾਉਂਦੀ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਸਾਡੇ ਚਨੇ ਕੁਝ ਇਹ ਸ਼ਕਲ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਮੈਂ ਖੜ੍ਹੇ ਮਸਾਲੇ ਪਾ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਆਹ ਇੱਕ ਤੇਜ਼ ਪੱਤਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਮੋਟੀ ਇਲਾਚੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਚਮਚ ਜ਼ੀਰਾ ਹੈ, 10-12 ਕਾਲੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ, ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਲੌਂਗ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਟੁਕੜਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਦਾਲ ਚੀਨੀ ਦਾ। ਅਤੇ ਚਿਕਨ ਵੀ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰਦੇਸ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਦੂਸਰੀ ਵਾਰੀ ਪਾਣੀ ਲਾਇਆ ਸੀ ਨਾ ਇੱਕ ਕੱਪ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਬੋਇਲ ਕੀਤੀਆਂ ਨਾ, ਇਹ ਵੇਖੋ ਸਾਰੀਆਂ ਮਿਕਸ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਚੌਪਰ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਅਤੇ ਚੌਪ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਆਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਂ ਚੌਪ ਕਰ ਲਈਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੇਸਟ ਬਣਾ ਲਿਆ ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਚਿਕਨ ਵਿੱਚ ਪਾ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਂ ਬੋਇਲ ਕੀਤੀਆਂ ਨਾ ਉਹ ਪਾ ਰਹੀ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਗਰੇਵੀ ਚਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਅੱਛੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾ ਇਸ ਸ਼ਕਲ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਚਿਕਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਪੇਸਟ ਬਣਾ ਕੇ ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਨਾ, ਤਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਪੀਸਿਓ ਮਸਾਲੇ ਪਾਉਂਗੀ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਇੱਕ ਚਮਚ ਕੁੱਟੀ ਉਹ ਲਾਲ ਮਿਰਚ, ਇਹ ਵੀ ਨਾ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਪਾਉਂਦੀ ਹਾਂ ਹਰ ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ, ਕਿ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅੱਛਾ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਟੇਸਟੀ ਸਾਲਾਂ ਬਣਦਾ। ਇੱਕ ਚਮਚ ਲਾਲ ਮਿਰਚ ਫੁੱਲ ਭਰੀ ਹੋਈ ਪੀਸੀ ਹੋਈ ਪਾ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਬਲਕਿ ਡੇਢ ਚਮਚ ਪਾ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹਾ ਕਰਾਰੇ ਕਰਾਰੇ ਮਜ਼ੇ ਦੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਚਨੇ। ਇੱਕ ਚਮਚ ਹਲਦੀ ਪਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਨਮਕ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾਇਆ, ਫਿਰ ਚੈੱਕ ਕਰਕੇ ਨਮਕ ਪਾਵਾਂਗੇ, ਆਪਣੇ ਟੇਸਟ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਪਾਵਾਂਗੇ ਨਮਕ। ਨੂੰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪੱਕਦਾ ਰਹੇਗਾ ਚਿਕਨ ਵੀ ਚੰਗਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਨਰਮ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ। ਉਹ
ते फिर इनकी बुनाई इस करके ना तो फिर चनिया दे पा देवे फिर चनिया दे पकदा रहेगा थोड़ी देर बाद फिर बस चने तो चिकन रेडी है। वेखो इस चिकन माशाला सर्दी है इस ए लुक आ गई चिकन की हल्का हल्का उत्ते ऐल आ गया तो बस थोड़ी देर ना इसकी बुनाई करके ना फिर इन असं चनिया दे पा देना तो बस दो तीन मिनट ना प्रेशर देवे तो बस साढ़े चने तैयार चिकन चने फिर रेडी हो जाने। मैं वेखो माशाला सा चिकन जरा हम बुनिया गया हूँ असी इन्हें बुन लिया है हूँ माशाला वेखो इनकी बुनाई अच्छे तरीके हो गई है ऐल उत्ते आ गया तो एक मिनट होर इनकी बुनाई करते हैं चिकन की जितनी बुनाई कर लो उतना ना अच्छा टेस्टी बनता चिकन तो माशाला वेख लो कितना अच्छा तो टेस्टी चिकन बन रहा है तो इस तरीके ना ही बनाया करो कि इस तरीके ना बहुत अच्छा चिकन बनता है चिकन चने बहुत अच्छे बनते। एक देसी तरीका सादा तरीका भी कोई ऐसिया और मसाले ज़्यादा मैं नहीं पाती तो इस तरीके ना इंज बना के ना बेचो मसाले की ग्रेवी भी बन जाती दही भी पाँदी है थोड़ी जी मेरे को दही नहीं है तो दही मैं हूँ नहीं पा रही इस तरीके जोड़ा कुछ घर में पिया मैं उस ही बना रही माशाला वेखो कितना नरम चिकन भी हो गया वेखो हाँ कितना अच्छा बिल्कुल गल गया चिकन हूँ इस मैं थले ला रही हूँ कढ़ाई थले उतार दिता है तो हूँ कुकर जोड़ा ना मैं वो इधर रख रही हूँ चने साडे बॉयल हो गए नो तो है वेखो इस तरह चनिया की लुक आ गई है तो हूँ असी चिकन इन्हों के पान लगे जे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं हूँ चिकन मैं चनिया के पा रही हूँ मसाला सारा चिकन में पै जाएगा तो ना ही थोड़ी देर 10-15-20 मिनट पक्के तो फिर साढ़े चने चिकन रेडी हो जाने इस तरह ये साढ़े चिकन चने बनने ने माशाला वेखो चिकन चने कितने नहीं गल गए बिल्कुल रेडी हो गए गरा मैं वेखो माशाला ए साडी चनिया की लुक आ गई है तो इस तरह के माशाला एक अद्धी चम्मच काली मिर्च एक चम्मच सुकिया धनिया अद्धी चम्मच जीरा तो ये हूँ मैं ना कुट के दौरी बेच ना तो पीस लिया तो हूँ मैं इन्होंने पा रही बिस्मिल्लाह मैं वेखो साढ़े चनिया की हूँ ए लुक आ गई है तो हूँ असी चूल्हा इन्होंने थल्यों गैस बंद कर लगे हैं तो थोड़ी देर ना चावल नाल बनाने ना तो थोड़ा जहा हल्का थोड़ा जहा शोरबा सन चाहिए शोरबे वाले थोड़े जे चने असी बनाने कितने अच्छे कितने अच्छे कितने मज़ेदार टेस्टी चिकन वाले चने बने पाए बिल्कुल सादे तरीके नाल देसी तरीके नाल कोई चीज़ा ज़्यादा नहीं मैं पाई ए वेखो माशाला साढ़े कितने मज़ेदार टेस्टी चिकन चने बने नाल मैं ना सादे चावल भी बॉयल कर लिया नाल है मैं वेखो सलाद भी बना लिया तो अज की वीडियो का असं करते हैं एंड हो तो अल्लाह हाफिज़ हो तो सदा हसते रहो मुस्कुराते रहो खुश रहो आबाद रहो शाद रहो तो साड़ी वीडियो नू लाइक भी करो तो एंड तक वेखो भी तो बैल नू भी दबा दिता करो तो सानू हौसला अफजाई मिलेगी तो थानू नवी नवी वीडियो मिलती रहेगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।